हेलो एंड वेलकम। तो दोस्तों अभी सुबह के बजे है 8 और मैं अपने खेत में आ चुका हूँ नहा धो के फ्रेश होके। तो देखो यहाँ का हमारे खेतों का नज़ारा, ये मेरा खेत है और भी बहुत सारे खेत है। देख लो कितना अच्छा नज़ारा है। और यहाँ पक्षियों की आवाज़ कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताना। और सबसे इंटरेस्टिंग बात तो ये है कि ये देखो मेरे चाचा है जो खेत में हल चला रहे हैं। देखो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।